क्या चल रहा है आजकल यार। आज की वीडियो दिखाने से पहले ना मैं तुम लोगों को एक बात बता दूं, अगर तुम लोगों के पास कोई शॉपर पर है ना तो पकड़ लो, क्योंकि वीडियो देखने के बाद ना तुम्हारे पिछवाड़े से पीली उल्टी निकलेगी। वीडियो का नाम है आई लव कैरेट्स, मुझे गाजर से प्यार है। हाय गाइस, इट्स मी नासिर खान जान और आज मैं आपको बताऊंगा कैरेट गाजर के बारे में। गाजर जो कि हमारी सेहत के लिए बहुत ज़रूरी होता है, प्लीज़ ज़रूर इसे खाइए ना। पहली बात तो ये कि गाजर आगे से टेढ़ी क्यों है, चलो इसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, शायद इसके अंदर जाके सीधी हो जाए। और दूसरा ये इतनी लंबी गाजर बड़ी मुश्किल से ना कैमरे में फिट आ रही है ये। और तीसरा ये इतना रो क्यों रहा है, तो बहन जो गाजर खा रहा है प्याज थोड़ी ना खा रहा है। या हो सकता है इसकी मम्मी इसको जबरदस्ती गाजर खिला रही है। चल बेटा गाजर खा। पर मामा अभी मॉड नहीं है। या आखिरी ये हो सकता है कि शायद इसको किसी ने नीचे से गाजर खिला दी। ज़रूर इसे खाइए ना। मैं बहुत शौक से गाजर खाता हूँ और मुझे बहुत पसंद है गाजर। और गाजर के हवाले से मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि गाजर जो है ये अगर हम इस्तेमाल करेंगे ना तो इससे हमारी बॉडी बहुत स्मार्ट रहेंगी, स्लिम रहेंगी, मोटापा नहीं होगा, इससे कोलेस्ट्रॉल लेस होगा। इसमें विटामिन ए होता है। क्या विटामिन ए होता है। क्या होता है? विटामिन ए होता है। ए होता है। ए होता है। इसमें विटामिन इसमें इसके इस्तेमाल से कैंसर जो है ना वो कभी इंसान को नहीं लगेगा। इंसान को कैंसर नहीं लगेगा, लेकिन बहन जो गाजर को कैंसर जरूर लगेगा। इसके बाप ने इसको पैदा करते हुए गाजर खाई होती ना तो इसके जैसा चूतिया पैदा ना होता। मैं आज आप लोगों के लिए दिखा रहा हूँ कि मैं पूरी गाजर खाऊंगा, पूरी, ताकि आप लोगों को यकीन हो जाए कि मैं इसको कितना पसंद करता हूँ। पूरी गाजर खाऊंगा मैं, पूरी, सिर्फ तुम लोगों के लिए। तुम लोग मेरी बात नहीं मानते, सिर्फ पूरी पूरी गाजर खाऊंगा आज मैं, पूरी। और पूरी गाजर मुंह में ले ली, गाजर को केले की तरह खा गए। तुम लोगों को कैसा लग रहा है? सोचो अगर एलियन जमीन पर उतरे तो क्या तुम लोग उनको प्राउडली कह सकोगे कि हम एक इंसान हैं? क्या तुम उनको बता पाओगे कि ये और तुम एक ही जमीन पर रहते हैं? क्योंकि मेरे से ये काम नहीं होगा। और मैं तुम लोगों को एक बात बताऊं, मैंने ना चांद की टिकट बुक करा ली है। अगर तुम लोग भी मेरे साथ चलना चाहते हो ना तो लाइक मार दो। लाइक मारने से ये होगा कि तुम लोगों ना एक ईमेल आएगी, उस ईमेल पे लिखा होगा गेट योर टिकट टू चांद। जैसे ही तुम उसको क्लिक करोगे ना, मैं 15 मिनट तक शाम इधर इसको लेकर तुम्हारे घर पहुंच जाऊंगा। वहां से हम मेट्रो बस पर पीआईए के अड्डे चलेंगे, फिर वहां से सीधा चांद पर। भाई अगली वीडियो तो इससे भी चूतिया है। वीडियो का नाम है आई लव स्पून, मुझे चम्मच से प्यार है। वाह, लंबी चीज अगर खाने वाली हो ना तो समझ आ जाती है, लेकिन बहन जो चम्मच चम्मच। हाय गाइस, आज मैं आप लोगों को इस चम्मच के हवाले से कुछ बताऊंगा कि चम्मच जो है ये बहुत ज़रूरी चीज़ होता है। अगर आप एक चम्मच रोज़ाना अपनी जेब में अपने साथ रखेंगे ना तो ये आपकी बहुत काम आ सकती है। एक तो ये कि आप इससे गार्ड में खुजली कर सकते हैं, या इसका पिछला हिस्सा लेकर आप थोड़े से तेल के इस्तेमाल के साथ अपने जिस्म के किसी भी छेद के अंदर घुसेड़ सकते हैं। अगर कोई आपको गुस्सा दिलाए ना तो इस चम्मच से आप उसके सर पे भी इस तरह मार सकते हैं ना। इसी के अलावा अगर आप किसी होटल में जाएंगे ना तो आप इससे खाना भी कर सकते हैं। सिर्फ ये बात कन्फर्म करने के लिए ना मैं मोहब्बत कुल्फी वालों के पास गया और चम्मच उनके पास भी था। और सिर्फ इतना ही नहीं, ये मल्टी टैलेंटेड औरत मूली गाजर शलजम के मजे और फवाइद के साथ साथ गाती भी हैं। हाय फ्रेंड्स, हाउ आर यू ऑल? और टुडे आई वांट सिंग अ सॉन्ग फॉर यू ऑल फ्रेंड्स एंड फैंस। मुझे पता है वीडियो स्टार्ट हुए अभी 10 सेकंड भी नहीं हुए, लेकिन यहाँ पे इंग्लिश का मदर ब्रदर सब एक हो गया। भरवे अगर इंग्लिश नहीं बोली जा रही, उर्दू बोल ले, बहन जो कुछ भी बोलेगा। हाय गाइस, क्लोजर सिंह नासिर खान जान फेमस मदर चौध बाई मी है कि पहन की है। सॉन्ग की बहुत ही ज़्यादा डिमांड आई थी और ये सब छोड़ो, ऐसा कौन चूतिया है जिसने इस टेलर स्विफ्ट को क्लोजर गाने की रिक्वेस्ट कर डाली? नहीं वाकई में मुझे वो बंदा जिंदा चाहिए। Hey, I was doing just fine before I meet you. I drink too much and that I issue, but I'm okay. Hey, you tell your friends I was nice to meet you, but I hope I never see them again. No? रेप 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 है ये, रेप। चलो बंदा इंटरनेट पे वीडियो डाले, थोड़ी तैयारी कर ले, लेकिन नहीं, ऐसे गा रहा है जैसे तीसरी क्लास की बच्ची को डांट पड़ी हो और उसे पनिशमेंट में अगली पोयम पढ़ने को कह दियो। I know it's break your heart, move to the city, it's broken down on for years, no calls. Now you looking pretty, hotel bar and can't stop.
ये इसी गाजर का असर है। So baby, pull me closer and back seat you cover that I know you cannot effort, but the tattoo on your shoulder pull shit right up corner. बुलशिट राइट अप इन द कॉर्नर। बुलशिट राइट अप इन द कॉर्नर। ये सुनकर चेन स्मोकर भाई ने चूत में गाजर लेकर खुदकुशी कर डाली। मजाक के अलावा मेरे से और नहीं देखा जा रहा। बेंचो आगे की लाइंस में ये अपनी टट्टी खींचकर जोर जोर से आ चिल्लाता है। That I know you can effort, but that tattoo on shoulder pull me shit right can't stop and Hey, I was doing just fine before I met you. बेंचो I was also doing very fine before I see your fucking video on the internet. You gave me cancer and AIDS, but I'm okay. तो आज के लिए इतना ही, और याद रहे हर लाइक करने वाले को चांद का टिकट और सब्सक्राइब करने वाले को नीलम मुनीर के साथ वाली सीट। टाटा। चोट के बच्चे। चोट के बच्चे।